Good morning everyone, welcome back to our channel. This is day 2 of our गोकर्ण दांडेली ट्रिप. हम लोग सुबह सुबह रेडी होके निकल चुके हैं 5 बजे फॉर साइट सीइंग. हम लोग का पहला डेस्टिनेशन है विभूति वाटरफॉल्स जो कि कर्नाटक में लोकेटेड है. तो चलिए चलते हैं. Just see the weather, so foggy and काफ़ी कोल्ड भी था. 2 to 3 hours का जर्नी है वाटरफॉल्स तक. सो लेट्स एंजॉय द व्यू एंड मिडिल में हम लोग रास्ते में ब्रेकफास्ट भी करेंगे. तो हम लोग आ गए हैं विभूति फॉल्स. अब ट्रेकिंग शुरू. 20 minutes वॉकिंग. हापिए গেছো? হ্যাঁ হাঁপিয়ে গেছি. थक गए. अनहेल्दी पीपल यहाँ पे बैठ के रेस्ट कर रहे हैं. लुक एट द व्यू. Finally, after 20 minutes trek, we reached our location, but it was so worth it. ये हंसी वादियाँ, ये खुला आसमां, आ गए हम कहाँ है मेरे साजना. इन बहारों में दिल की कली खिल गई, मुझको तुम जो मिले हर खुशी मिल गई. तेरे होठों पे हैं हुस्न की बिजलियाँ, तेरे गालों पे हैं जुल्फ की बदलियाँ. तेरे दामन की खुशबू से महके चमन, संग मरमर के जैसा ये तेरा बदन. मेरी जाने जा, मैं तेरी चांदनी, छेड़ेगा आज कोई प्यार की ना. This is the reminder guys that you should also take that break and I'm happy I did. बहुत ही सुकून वाला ट्रिप था. हम लोग वाटरफॉल्स एंजॉय करके वी आर हेडिंग डाउन टूवर्ड्स आवर टेम्पो क्योंकि हम लोग को मिडिल में लंच करना है. उसके बाद वी विल गो टू आवर नेक्स्ट डेस्टिनेशन विच इज़ होनावर लेक. यहाँ पे हम लोग बोटिंग करेंगे. विभूति वाटरफॉल से होनावर लेक आने में अराउंड 2 hours टाइम लगा. दिस विल गिव यू द प्रॉपर केरला वाइब्स. यहाँ पे सब लोग शूट एंड ऑल भी करते हैं. The boating will cost you 350 rupees per head and एक boat में 7 to 8 person can easily go and the guide will always be there. The best time to go here will be the sunset time क्योंकि आपको काफ़ी अच्छा नज़ारा देखने को मिलेगा. सूरज हुआ मद्धम, चांद जलने लगा, आसमां ये हाय क्यों पिघलने लगा. सूरज हुआ मद्धम, चांद जलने लगा, आसमां ये हाय क्यों पिघलने लगा. मैं ठहरा रहा, ज़मीं चलने लगी, धड़का ये दिल, सांस थमने लगी. ओ क्या ये मेरा पहला पहला प्यार है सजना, क्या ये मेरा पहला पहला प्यार है. तू अगर मेरी ये हवाएं तेरी, तू अगर मेरी सारी राहें तेरी, तू अगर मेरी मैं हूँ तेरा. तू अगर मेरी ये उजाले तेरे, तू अगर मेरी दिल हवाले तेरे, तू अगर मेरी मैं हूँ तेरा. बेताब सा मोहब्बत का तू इनकलाब है, मेरा जहां
तेरी बाहों में ख्वाब ख्वाब है गहरा हुआ रंग आशिकी गहरा हुआ Now we are heading towards Gokarna beach. There we are going to explore some of the best temples in the world, which is Murudeshwar and Mahabaleshwar Shiva temple, and some of the best beaches as well. So follow us for the next part. Bye bye.